आज से जो कुछ दिन पहले हम मार्केट से ये कलरफुल चिक्स लेके आए थे, अब इनमें से सिर्फ एक ही चिक जिंदा बचा है। वो क्यों, आओ बताता हूँ। हाँ भाई, की हाल चाल है, बाबा बिच्छू आ गया। तो यार मैंने नोट किया कि हमारे जहाँ पे केजिस पड़े हुए हैं, यहाँ पे काफी ज्यादा गंद पड़ा हुआ है, तो मैं जल्दी से इन केजिस की सफाई कर देता हूँ। तो सफाई करते करते मेरी नजर इस शमीम नामनी चूजे पे पड़ी, जो मैंने देखा कि ये रंडवी हो गई है। और बस फिर मैं मार्केट गया और इसके लिए 2 शोहर ले आया। मेरा मतलब 2 चूजे ले आए। चूजों को शमीम से मिलवाया, लेकिन शमीम को लगता है ये पसंद ही नहीं आए। मैंने तो लगता है शमीम नहीं शमीमा है। अब शमीम हो जाए शमीमा रहना तो इन्हें इनके साथ ही पड़ेगा। फिर बड़े तेज हो, पूरी वीडियो देख ली हाले तक लाइक ही नहीं किया। चलो हूँ लाइक करो, नाले अपने बाबा बिच्छू ने दुआवां विचों याद रखो। और अगली वीडियो में मैं तुम्हें तोतों को हैंड टाइम करना भी सिखाऊंगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।